यम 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 कितना टेस्टी चिकन लेग पीस है। रिंकी तुम क्या ये आलू की सब्जी खाओगी? ठीक है मम्मा खा लूंगा। अरे रिंकी वो क्या खा रही है? अरे वो तो चिकन लेग पीस है। उस चिकन लेग पीस को तो मेरे को लेना ही पड़ेगा। यम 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 कितना टेस्टी टेस्टी चिकन लेग पीस है। मेरा चिकन लेग पीस किसने लिया? यम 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 कितना टेस्टी चिकन लेग पीस है। क्या बेटी क्या हुई? देखो ना मम्मा पिंकी ने मेरा चिकन लेग पीस ले लिया। पिंकी बेटा ऐसा करके किसी का चीज लेना नहीं चाहिए, ये बुरी आदत होती है। ठीक है मम्मी सॉरी मेरे से गलती हो गई। ठीक है अब उसका चिकन लेग पीस उसको वापस कर दो। ये लो रिंकी तुम्हारा चिकन लेग पीस तुम्हारे पास ही रखो, तुमने ले लिया तो तुम ही खा लो। ठीक है रिंकी ये हम शेयर करके खा लेते हैं।